एक घने जंगल के बीच जहाँ सूरज की किरणें मुश्किल से पहुंच पाती थी, वहाँ एक खूबसूरत हरिण जिसका नाम चंपा था। चंपा का कोमल सौंदर्य और उसके हरे रंग की चमचमाती आंखें जंगल के सभी जानवरों को आकर्षित करती थी। उसकी चाल में एक अजीब सी नजाकत थी जिसे देखकर हवा भी थाम जाती थी। लेकिन चंपा का दिल कभी किसी पर नहीं आया था। वह अपनी ही दुनिया में मस्ती आती थी, पेड़ों के बीच दौड़ती, झरनों के पास खेलती और जीवन का आनंद लेती। दूसरी तरफ उसी जंगल में एक वीर बाघ जिसका नाम शेरू था, अकेले रहता था। शेरू अपनी ताकत और साहस के लिए पूरे जंगल में मशहूर था। उसकी गर्जना से जंगल थर्रा जाता था, लेकिन उसके दिल में एक खालीपन था। वह अपनी जिंदगी में कुछ ऐसा ढूंढ रहा था जो उसकी आत्मा को सुकून दे सके, पर उसे कभी यह समझ नहीं आया कि उसे क्या चाहिए। एक दिन जब चंपा अपने दोस्त के साथ झरने के पास पानी पीने गई तो उसने पहली बार शेरू को देखा। शेरू पास की चट्टान पर लेटा हुआ था। सूरज की हल्की किरणें उसके सुनहरे कोट पर पड़ रही थी और उसकी गहरी आंखें सीधी चंपा की ओर देख रही थी। चंपा ने पहले तो नजरें फेर ली, लेकिन शेरू की आंखें में कुछ ऐसा था जो उसे बार बार उसकी ओर खींच रहा था। शेरू के दिल में भी कुछ बदलने लगा था। उसने कई हरिणियों को देखा था, लेकिन चंपा में कुछ खास था। उसकी मासूमियत और चंचलता ने शेरू के वीर और कठोर दिल को पिघला दिया। वह पहली बार किसी के लिए इतना उत्सुक था। अगले कुछ दिनों में शेरू और चंपा के बीच अजीब सा रिश्ता बन गया था। शेर उसे दूर से देखता और चंपा उसकी नज़रों को महसूस करती। दोनों के बीच कोई संवाद नहीं था, लेकिन आंखों की भाषा ने बहुत कुछ कहा दिया था। एक दिन जब चंपा अकेली जंगल में घूम रही थी, तो अचानक उसे एक शिकारी कुत्तों के झुंडों में घेर लिया। वह भयभीत हो गई, उसकी सांसें तेज हो गई और वह बचने के लिए इधर-उधर भागने लगी। उसी टाइम वहाँ शेरू प्रकट हुआ और अपनी गर्जना से उन कुत्तों को भागने पर मजबूर कर दिया। चंपा ने शेरू को इस तरह देखा जैसे उसने उसकी जान बचाई हो। उस पल में चंपा के दिल में शेरू के लिए कुछ खास एहसास जग उठा। शेरू ने धीरे से कहा, तुम ठीक हो? चंपा ने हल्के से सिर हिलाया। उसकी आंखों में डर और कृतज्ञता दोनों झलक रहे थे। शेरू ने उसकी नाजुक हालत को समझते हुए धीरे धीरे पास आकर कहा, तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है, मैं हूं ना। उस दिन के बाद से शेरू और चंपा के बीच दोस्ती की शुरुआत हुई। चंपा शेरू के साथ ज्यादा समय बिताने लगी। शेरू उसे जंगल की अलग अलग जगह दिखाता जहां वह पहले कभी नहीं गई थी। चंपा को शेरू की कंपनी में सुकून मिलता और शेरू को चंपा के साथ समय बिताने में बहुत खुशी मिलती थी, जिसकी उसे हमेशा तलाश थी। एक दिन चंपा ने शेरू से पूछा, तुम इतने अकेले क्यों रहते हो? क्या तुम्हें कभी किसी की जरूरत महसूस नहीं होती है? शेरू ने गहरी सांसें लेते हुए कहा, मैंने अपनी पूरी जिंदगी अकेले बिताई है। मैंने जंगल का राजा हूँ, पर मेरे पास वह नहीं है जो दिल को खुशी दे सके। चंपा ने मुस्कुराते हुए कहा, शायद तुमने अब वह चीज पा ली है। शेरू ने उसकी ओर देखा और उस पल में दोनों की आंखों में एक एहसास जाग उठा जिसे वे दोनों अब तक शब्दों में नहीं बांध पाए। चंपा ने शेरू के पास आकर अपनी नन्ही कान से उसे हल्के से छुआ और शेरू ने अपनी भारी दुम से उसे धीरे से सहलाया। जंगल के जानवरों को यह रिश्ता कुछ अजीब सा लगा। बाघ और हरिणी का साथ, यह तो असंभव है। लेकिन शेरू और चंपा ने कभी इस बात की परवाह नहीं की। उनकी मोहब्बत ने जंगल के हर उस नियम को तोड़ दिया जो सदियों से चला आ रहा था। शेरू ने कभी चंपा को अपने भोजन के रूप में नहीं देखा और चंपा ने शेरू से कभी डर महसूस नहीं किया।
उनका रिश्ता और प्यार सम्मान और विश्वास पर आधारित था। शेरू चंपा की सुरक्षा का ध्यान रखता और चंपा शेरू को उसकी कठोर दुनिया से निकालकर कोमलता सिखाती। दोनों ने एक दूसरे के साथ वह दुनिया बनाई जहां डर, हिंसा और शिकारी प्रवृत्ति का कोई स्थान नहीं था। एक दिन जब सूरज ढल रहा था और आसमान में सुनहरे रंग बिखरे हुए थे, चंपा ने शेरू से कहा, क्या तुम जानते हो कि यह जंगल तुम्हारे बिना कैसा था? यह हर कोई तुम्हें डर के रूप में देखता था, लेकिन अब तुम एक ऐसा राजा के रूप में देखते हो जिसने अपने दिल को प्यार के लिए खोला है। शेरू ने चंपा की आंखों में देखा और मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हारे बिना मैं अधूरा था, लेकिन अब तुम मेरे साथ हो तो सब कुछ सही लगने लगा है। उस पल में जंगल के सभी जानवरों ने शेरू और चंपा को देखा। उनकी प्रेम कहानी ने यह साबित कर दिया कि मोहब्बत किसी भी सीमा को पार कर सकती है। शेरू की गर्जना अब ताकत का प्रतीक नहीं रही, बल्कि वह मोहब्बत की कहानी बन गई थी, जिसे जंगल के हर कोने में सुनाया जाता था। समय बीतता गया और शेरू और चंपा का प्यार और गहरा होता गया। वे दोनों अब जंगल के सबसे मशहूर जोड़ी बन चुके थे। उनकी प्रेम कहानी ने सभी जानवरों को यह सिखाया कि प्यार में कोई भी बाधा नहीं होती, न जाति, न रंग, न ताकत, न कमजोरी। और इस तरह जंगल की यह अनोखी प्रेम कहानी सदा के लिए अमर हो गई। शेरू और चंपा ने यह साबित कर दिया कि सच्चा प्यार हर सीमा, हर नियम और हर डर को पार कर सकता है। उनकी कहानी न सिर्फ जंगल के जानवरों के बीच रही, बल्कि हमारी दुनिया में भी एक मिसाल बन गई, जहां सच्चा प्यार किसी भी कठिनाइयों का सामना कर सकता है, अगर दिल सच्चे हो तो।